हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि टाइपिंग में हमने आज समरी का टेस्ट दिया था और आराम से हमने आज टाइप किया था। बैक स्पेस हमने 0 टाइम्स यूज किया और हाइलाइट्स भी हमने ऑफ करके रखा था। 383 वर्ड मेरा करेक्ट है, 43 का एक्यूरेसी 88% है। इसको कम से कम 95% हमको ले जाना है और हाफ मिस्टेक्स हमने 21 किए, फुल मिस्टेक 30 किए हैं। अब देख सकते हैं नेट स्पीड मेरा 31 है, 35 है। स्पीड और इससे ज़्यादा हो सकता था, लेकिन एक्यूरेसी हो सकता था कम हो जाए। हम अभी एक्यूरेसी पे काम कर रहे हैं। एक्यूरेसी जब हो जाएगा तो स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं हमने ये आज